हाँ फैमिली, देख सकते हो यहाँ पर कितनी बड़ी फिश है भाई। 10 किलो की फिश, 10 किलो की फिश। भाई तेरा काम है 10 केजी खाना। दादा ये मेरा काम है। नहीं, आज मैं खत्म करूंगा। दे इधर, तू खत्म करेगा। ये पूछ भी तेरे को खत्म नहीं होगी, समझा? नहीं तो यही पूछ से तेरे को मार दूंगा। यहाँ से निकल। कहां से उठ उठ के आते हैं भाई, हमारा पूरा गेटअप बना के। ये मेरा काम है, इसको मैं खत्म करूंगा।